एक पाकिस्तान का परिंदा और एक हिंदुस्तानी परिंदा दोनों अपने अपने इलाके के सबसे तेज उड़ने वाले परिंदे थे। एक दिन दोनों का सामना हो गया और दोनों ने सोचा चलो आज अपनी ताकत का सबूत देते हैं। पाकिस्तान का परिंदा उड़ते हुए ने हवा में घूमकर कहा, मैं दुनिया का सबसे तेज परिंदा हूं। हिंदुस्तानी परिंदा मुस्कुराकर बोला, देखते हैं किसका दौर तेज है। दोनों ने शुरू किया अपना रेस, मगर हिंदुस्तानी परिंदा अपने इलाके की हवा को समझकर ज्यादा तेज उड़ा और जीत गया। पाकिस्तान का परिंदा हंसकर बोला, आज तुम जीत गए, पर अगले दौर में तुम्हें मेरा जवाब मिलेगा। अगर आपको लगता है कि अगले दौर में हिंदुस्तानी परिंदा जीतेगा तो लाइक और सब्सक्राइब करें, और अगर आपको लगता है कि पाकिस्तानी परिंदा जीतेगा तो कमेंट करें।